ये इसको तो हो गए, कमर को तो मेरे काफ़ी साल हो गए। ये बड़ा वाला बेटा हुआ था ना, तो हो गए 28-30 साल हो गए। इंजेक्शन लगा था क्या कमर? हाँ, कमर में एनेस्थीसिया ऑपरेशन उसी के बाद से शुरू हुआ। हाँ। फिर अभी क्या है, फिर उससे जो है मेरा वजन बढ़ गया, इंग्लिश दवा से वजन बढ़ा, मैंने छोड़ दिए। अच्छा। नीलकंठ में भी दिखाया, ब्रिजलाल में दिखाया, फिर उसके बाद अल्मोड़े में बहू है उसने भी दिखाया। पहले वजन कितना था? पहले वजन कितना था? वजन पहले कम था सर मेरा, तो इधर को तो अभी 80 पहुंच गया। छोड़ दो, एक और लो। और ढीला छोड़ो। करवट करो मेरी, सांस लो, लूज। गुड।